तो दोस्तों आज ये ब्लूटूथ डिवाइस है, इसमें हमें ये कनेक्टर लगाना है और कनेक्टर लगाने के लिए इसका देसी जुगाड़ हम देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे इसका ट्रैक वगैरह सब कुछ रिमूव हो चुका है। तो इसको कैसे हम रिपेयर करते हैं वो देखते हैं और आज इसको नया करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम इस पर डालते हैं टाँका पे। सेम चीज़ इस कनेक्टर पे अप्लाई करना हमको। अब जैसा कि इस पे ये तो कुछ ठीक है, कुछ और आते हैं। तो उस पर ये प्लस वाला जो पॉइंट है, अगर ये डॉट रिमूव हो जाता है तो हमें इस डायरेक्ट डायोड पे हम इसका कनेक्टिंग दे सकते हैं। 5 वोल्ट प्लस सप्लाई है और ये इधर से ये ग्राउंड है, ये बॉडी पे ये पूरा ग्राउंड है। ये ग्राउंड हम यहाँ पे भी दे सकते हैं और भी अदर जगह यहाँ पे भी ग्राउंड को दे सकते हैं, बट प्लस हमारा ये डायोड से इधर जाएगा, क्योंकि ये डायोड हमारा 1.5 वोल्ट ड्रॉप करके आगे करंट भेजता है। अगर 5 वोल्ट देंगे तो इसमें डेफिनेटली है कि 4.5 या 4 वोल्ट ही आउटपुट देगा, इसलिए यहाँ पे ये चार्जिंग के लिए डायोड का यूज़ किया गया है। इसको लगाने का सिंपल सा लॉजिक, एसएमडी से लगाऊंगा तो ये इसकी जो है एलईडी ये ख़राब हो सकती है। इसको मैनुअली तरीके से ही लगाना है हमें। कुछ इस तरह। और उसके बाद ये हमें जस्ट ये पॉइंट पे स्ट्रांगली हमें इसको सोल्ड करना होगा। स्ट्रांगली अगर यदि हम इसे सोल्ड नहीं करेंगे तो जैसे हम इसमें कनेक्टर को इंसर्ट करेंगे तो रिमूव हो जाएगा। और इसी तरीके से इसके ये वाले जो पॉइंट हैं इनको भी हमें सोल्ड करना है, कुछ इस तरीके से। सिंपल सा है लॉजिक दोस्तों, कोई ज़्यादा डिफ़िकल्ट काम नहीं है ये।
ये मैंने इसका पॉजिटिव वाला जो पॉइंट है यहाँ पे मैंने जंपरिंग कर दिया। अब इसके माइनस वाले पॉइंट को और हमें क्लियर करना है। ये है ग्राउंड, तो हम इसको यहाँ से डायरेक्ट जंपरिंग कर देंगे। सुनो, इसके सेल लगा दो। इसको ये देखिए, सुबह का फिर सामने गंदा है, साफ कर। ये सब नहीं हो पाएगा, सिर्फ सेल नहीं बनता। खोलोगे नहीं? खोलेंगे लेकिन ये चाबी फंसी रहती है तो नहीं होगा। ठीक है, फंसा रहता है तो मशीन नहीं निकलती। बाकी मशीन निकलती है। सेल में डालते हैं। इसको सेल नहीं नहीं, कब से रखे ना? अरे नहीं तो 5 साल ना। अब तो जब हम क्या आता है ना, तो ये ना मतलब ये मेरा जो इसमें जो जंपर है वो प्रॉपर कनेक्ट नहीं हुआ है। ठीक, ये ओके हो गया है फ्रेंड्स। कनेक्टर लगाने का जो फार्मूला था वो मैंने आपको बता दिया है और ये ओके हो गया है दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जब तक के लिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे नेक्स्ट टॉपिक के साथ।